ओह यहाँ क्या हो गया? Caution, don't stop and get down from your vehicle. Finally we are here. तो राइट हैंड साइड पे इट्स लाइक 100-meter वॉक. यू कैन just take a walk, explore the place. So well, good morning guys and welcome back to day 4. तो भाई कल तो काफ़ी क्या 3 जगह मिस हो गए because बंद हो गया था यार, is what we were told, but the places were open. Any which ways, आज का जो है itinerary already planned है, आपको बताऊंगा नहीं because we will try to cover maximum of it. And as of now we are headed towards Avalanche Lake. यहाँ से करीबन आप मान के चलो 1 घंटा तक लग जाएगा हमको आने में. The weather is pretty awesome यार. हैदराबाद जाने के बाद वापस फिर से गर्मी लगेगी. Well, any which ways guys, stay tuned and you know once. तो आज के जगह जो है कवर करने के लिए वो थोड़े ज़्यादा है, so I would you know probably start vlogging you know as and when I reach those spots. You know we'll cover them rather than covering the road because कल के vlog में already you know route और घाट section उसके पहले वाले vlog में भी है. तो let's do that today. And yes, anything that you have in mind do let me know. Comments करो या तो Insta पे ping करो and we'll take it further accordingly. और आगे का चौरस्ता से भी राइट एवलांच ही बोल के लिखा होगा, देख आई डोंट नो. वहाँ से राइट है देख. So well guys, it gets pretty convenient on such rides when you have you know intercom. The surroundings are like, man, it's a treat to the eyes. जितना देखा जाए उतना कम है. राइट लेना है यहाँ से. सो वी आर लाइक काइंड ऑफ हॉल्टिंग. चौरस्ते से राइट लेना है, ठीक है. राइट लेके ये अपर भवानी वाला उसमें आना है, ठीक है. अभी आर जस्ट स्टॉपिंग ओवर हियर. यू गाइस आर बैक. पीछे आ गए. चलो राइट. बलेरो आ रही है सामने से ऑन द टर्न. सो जस्ट बी केयरफुल, विजिलेंट, अलर्ट. एंड दीज आर क्वाइट ओ हो यहाँ क्या हो गया? या ऊपर ही नहीं गया, लग रहा फंस गया. Look at the view on your right. कहाँ गए अपने वाले? डांबर डालने वाले. मेरे को लगा ये चाय के बगान में वो जो आता है ना एक अलग से ट्रैक्टर जो भी है. ओके गाइस आ जाओ जल्दी आ जाओ. ओके. तो यहाँ राइट में हमारे एक आंटी फ़ोन पे बात करते हुए, लेफ्ट पे भी आंटियों का गैंग है. आई थिंक वी हैव टू पे फॉर द टिकट. ओह यस, इट्स लाइक अ टिकट काउंटर. Yeah, I can see the lake over there. Okay guys, look at this. Caution, don't stop and get down from your vehicle on forest roadside. It is liable for punishment. और ये देखिए. ये हम है.
ये हमारी गाड़ियाँ हैं और वो कॉशन बोर्ड है। ओके वेल गाइस, सो टिकट के प्राइसेस है $20 पर बाइक एंड $20 पर पर्सन। तो मतलब एक बंदे का 40 रुपये देना अपने को। कम ऑन, एंजॉय। कम ऑन इयन, चलो राइट, लेट्स गो हर्ष। पार्टनरशिप पे चल। सैडलिंग करते हैं, सैडलिंग। सो दैट्स द लेक। वो सो फाइनली वी आर हियर। अच्छा गाड़ी यहीं लगाना है क्या, अंदर नहीं ले जा सकते? ओके गाइस, सो यहाँ सामने की ओर कैंटीन है यार। जीप हमने रेंट कर लिया है, अभी हम जाएंगे सफारी के लिए। अरे ये जाके सिटिंग यार। हाँ मंकीज कैंटीन है यहाँ पे। आपको ज़्यादा से ज़्यादा इडली डोसा मिलेगा। टी सेक्शन प्रीटी गुड मैन। लेट्स गो। फॉर्च्यूनर बेच दे भाई। बेच के फॉर्च्यूनर बेच के ये ले लियो। ये ले लेते हैं। भाई ये बाहर करवाएगा हमको। पता चले बंदर आके, भाई साहब कहाँ थे आप? चलिए ढूंढे, चलिए। हाँ आ जाओ एक एक करके। हाँ ओके गाइस, तो आगे का जो है पूरा लैंडस्लाइड की वजह से बंद है। वी विल हैव टू वॉक एंड गो। गौरव, हाँ अरे रुको, पहले आप जाओ। जाओ जा ना भाई, मेरे जूते दूसरे भाई। कुछ नहीं होगा। स्लोली भाई, कोई पी रहा होगा तो मुंह में जाएगा उसके। नमकीन में पानी कहाँ से आ गया? ठीक है साला भाई। ये एडिट करना है या डाल देना है? गाड़ी में डाल दो। हाँ एडिट करके रख लेंगे। It was at this moment that he knew. He fucked up. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. या मेरे मुंह से निकल गई क्या? मेरे ऊपर चढ़ गया। अरे आजा, वाटरफॉल है भयंकर। आजा।
बहुत प्यारा वाटरफॉल है। ओह गॉड भाई, यहाँ से फिसल के गए तो मतलब निकल लिए, संभाल के। शिट। उधर ऊपर चढ़ना है क्या? हाँ, climb here, there. वो वाला ग्रिप वाला। आ जाओ। और भाई लोग आई नो चलो ऊपर, चलो पिक्चर सुबह ट्रैकिंग बोल रहा था, आजा। Man, look at the forest. Harsh, how's the trip? Insane. आराम से फ्री सोल्स। सूटे बूटे भी नहीं आया हुआ नीचे से। यार जाने जा रहा होगा ना। This is a deer. यही हुआ था मालूम है तेरे को? So well guys, that was all about the lake. Actually जब आप यहाँ से enter करोगे तो right hand side पे it's like 100-meter walk. You can just take a walk, explore the lake. हम नहीं गए because we took the safari and went right up. So एक काम करते हैं, अभी तो यहाँ से फ़िलहाल निकलने का प्लान है and we have to push towards Coorg. वहाँ पे भी places है जो cover करना है. Let's go. Okay guys, so well, that was all about today's vlog, day 4 and let's see यार, टाइम काफ़ी हो चुका है, 1 बज गया है। बाकी के places cover हो पाएंगे कि नहीं, not really sure, but for now let's end this one here. Stay connected, stay tuned. अगले वाले vlog में और मज़ा आएगा. You know, I'll upload as to what we have explored. So फ़िलहाल तो हम कुन्नूर जा रहे हैं और वहाँ पे थोड़े व्यू पॉइंट्स से वो विज़िट करेंगे hopefully and then we will go ahead and check out few viewpoints, tea estates if possible, and yeah, we'll continue the vlog further. Till then, peace. Who are watching this video, यूपी पुलिस यहाँ क्या कर रही है भाई? जो बाइसन बोल रहा था ना मैं, बाइसन जो हमने देखा था, yeah. Yes. At the dolphin's nose or the dolphin point.